हेलो गाइस, जैसा कि हम लोग आए थे ट्रेन की पटरी के पास घूमने, तो हम लोग को ट्रेन मिली नहीं, लेकिन एक इंजन मिला हुआ है, जो कि देखिए बस इंजन चल रहा है। हमारे साथ आए थे साकिर भाई और उमर भाई। गाइस ये इंजन अभी वहां से इधर आया पर दोबारा पीछे जा रहा है। अबे हम वाला नहीं लग रहा है, इंजन इलेक्ट्रिक नहीं लग रहा है। हम बहुत बार देखे हैं कि इंजन जब आगे जाता है, आज पहली बार देख रहे हैं कि देखिए ट्रेन पीछे जा रही है। ट्रेन नहीं है, इंजन है। गाइस ये इंजन जो है वो इलेक्ट्रिक वाला नहीं है। तो मिलते हैं आपसे एक नया ब्लॉग में।